का रास्ता है। आई मीन गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं आपका अपना डीके। आज मैं आपको दिखाऊंगा मेरी शॉप का रियल काम, जहाँ थोड़ी मेहनत है, मस्ती है, वो भी बिना किसी फिल्टर के। एंड तक देख। साफ नहीं करेगा ऊपर इतना जमा हो जाएगा। वो नहीं, आज इसका इंतजाम कर देंगे। और या तो वो लगा बोर्ड नहीं, बोर्ड बिजली लगा। सर्विस करते हैं बढ़िया वाली। सर्विस करते टाइम पुराना ऑयल निकालना बहुत ज़रूरी है, तभी इसमें नया लेगा और गाड़ी स्मूथ चलेगी। स्कूटी का ऑयल ही डालना चाहिए, जो कि 1030 है, तो वही अच्छी एवरेज देता है, गाड़ी स्मूथ चलती है। काफ़ी टाइम से गाड़ी में ऑयल डलवाया, तो अब गाड़ी हम चला के चेक कर रहे हैं ऑयल डालने के बाद कि कैसे चलती है। अब गाड़ी बहुत स्मूथ चल रही है, अच्छी चलती है, चलाने में एक अलग ही मजा है। हम चला 500 कर दो भाई आप। कैसी लगी सर्विस? रिव्यू देना भाई, कैसी लगी सर्विस? बहुत बढ़िया भाई, अगली बार फिर आएंगे। ठीक है भाई जी, धन्यवाद। तो भाई आज का व्लॉग हम यहाँ पे ख़त्म करते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कमेंट करना। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। जब तक आप हमारे इस व्लॉग को सपोर्ट करो, लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो और बताओ कमेंट करके कि व्लॉग कैसा लगा, क्या कमी थी, क्या अच्छाई थी, तो वो बताना दोस्तों। करते हैं यहाँ पे अपना व्लॉग क्लोज और चलते हैं घर। थैंक यू सो मच।